हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकॉन प्रेस कर लीजिए, जिससे मैं जब भी नया वीडियो डालूं तो नोटिफिकेशन मिलता रहे। काढ़ा बनाने के लिए सबसे पहले हमें एक भगोना लेना है और उसमें 1 कप पूरा पानी भरकर डाल देना है। पानी पूरा कप भर के ही लेना है और उसके बाद गैस को ऑन कर देना है। इसके बाद मैंने 1 टुकड़ा अदरक का लिया है, इसे मैंने पूरा ग्रेट करके डाला है। अदरक हमारे गले के लिए बहुत अच्छा होता है। अदरक काफ़ी गर्म होता है और ये सर्दी खांसी जुकाम के लिए बहुत अच्छा होता है। इस समय बहुत ज़रूरी है कि हम सर्दी खांसी वायरल जैसी चीज़ों से बचे रहें ताकि हमारी इम्यूनिटी बढ़ी रहे। ये देखिए, इसके बाद मैंने इसमें काली मिर्च डाली है। काली मिर्च भी काफ़ी गर्म होती है और ये हमारे शरीर को अंदर से गर्म रखती है। काढ़ा एक्चुअली इसीलिए पिया जाता है कि हमारे शरीर को अंदर से गर्म रखे। इसके बाद मैंने इसमें दालचीनी डाली है। दालचीनी बहुत अच्छी होती है डाइजेशन के लिए भी और इम्यूनिटी के लिए भी और हेल्थ। इसके बाद मैंने इसमें अजवाइन डाला है। अजवाइन डाइजेशन के लिए बहुत अच्छा होता है। ये देखिए, इसके बाद मैंने 1 कप लिया है। कप में मैंने नींबू डाला है। नींबू में विटामिन सी होता है। विटामिन सी से हमारी इम्यूनिटी काफ़ी अच्छी रहती है और कम्युनिकेबल डिसीजेस हमें छू भी नहीं पाते। ये देखिए, बहुत ज़रूरी है कि इस समय जबकि इतना क्रिटिकल टाइम है तो हम इस तरह का काढ़ा दिन में कम से कम 2 बार ज़रूर पिएं और बच्चों को भी ज़रूर पिलाएं। आप चाहें तो इसमें शहद डाल सकते हैं, तुलसी पत्ता डाल सकते हैं। मेरे पास तुलसी पत्ता नहीं था। इसमें मैंने 2 लौंग डाला है और कप में मैंने थोड़ा सा गुड़ डाला है। गुड़ बहुत अच्छा होता है हमारी इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए, डाइजेशन के लिए और हेल्थ के लिए भी। ये देखिए, मैंने इसमें गुड़ डाला है। इसके बाद मैंने इसमें हल्दी डाला है। हल्दी एंटीसेप्टिक होती है, बहुत अच्छी होती है हमारी हेल्थ के लिए। ये देखिए, इसके बाद मैंने इसमें थोड़ा सा काला नमक डाला है और सौंफ डाला है। ये दोनों चीज़ें डाइजेशन के लिए बहुत अच्छी होती हैं और इससे थोड़ा टेस्ट भी इन्हांस हो जाता है ताकि वो जो कड़वापन है काढ़े का वो थोड़ा सा कम हो जाएगा। आप अपने बच्चों को और जेंट्स को जो बाहर जा रहे हैं ये ज़रूर पिलाएं। ये बहुत अच्छा है उनकी हेल्थ के लिए। ये मैंने इलायची डाला था और ये सौंफ डाला है। ये देखिए, और इसके बाद इसे पकने देना है। तब तक पकने देना है जब तक पानी 1 कप से आधा कप ना हो जाए। ये देखिए, इसके बाद गैस को बंद कर देना है और इस काढ़े को छानकर निकाल लेना है। अगर हमारी इम्यूनिटी हाई होगी तो कोई भी कम्युनिकेबल डिसीज़ एटलीस्ट हमें नहीं होगी। कम्युनिकेबल डिसीज़ मतलब जो एक से दूसरे को होती है, उस तरह की कोई डिसीज़। ये देखिए, तो ये काढ़ा आप ज़रूर ट्राई करें। अगर आपके गले में थोड़ी बहुत खराश है, थोड़ी बहुत सर्दी है तो वो इस काढ़े से अपने आप दूर हो जाएगी। आपको किसी भी तरह की कोई दवा लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये मैं आपको अपने एक्सपीरियंस से बता रही हूँ। ये देखिए, मेरा काढ़ा तैयार हो गया। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। अगर वीडियो पसंद आया है तो लाइक ज़रूर करिए।